हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। यह सिरप जो कि सूखी खांसी में इस्तेमाल किया जाता है और ठंड से सर्दी जुकाम खांसी हो गया है तो उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सोर थ्रोट यानी गले में खराश की प्रॉब्लम है, कुछ भी खाने पीने में दिक्कत हो रहा है और खांसी आ रहा है तो उसमें इस्तेमाल किया जाएगा। जो कि ये खांसी की बहुत बेहतरीन सिरप है कोरेक्स डीएक्स सिरप। इसमें डेक्सोमेथाफेन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेमामिन मेल्टेट आता है। ये जो आप देख रहे हैं ये पहले वाला कोरेक्स नहीं है, ये नशा नहीं करता है। ये एल्कोहल फ्री है, यहाँ पर लिखा हुआ है, और कोडीन भी फ्री है। 100 ml का पैक है। ये आपको मिल जाएगा 155 रुपये में और फाइजर कंपनी की आती है।